दोस्तों आज आप हजरात से एक बहुत ही कमाल का देसी नुस्खा शेयर करना है और बहुत ही मुख्तसर चीज़ें और सारी चीज़ें आपको उम्मीद है कि घर से मिलेंगी। ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं करूँगा। और यानी कि इस नुस्खे का कमाल यह है कि जिस तरह की मुर्गी मर्जी बीमारी आपके परिंदे को लगी हुई है ना, तो आप ये इलाज करेंगे तो आपको अगर बीमारी की तशख़ीस नहीं भी हो रही, उम्मीद है, मेरा तजर्बा जो ये कहता है कि इस इलाज से इंशाल्लाह आपका परिंदा काफ़ी बेहतर होगा। और बिलखुसूस जिस परिंदे को हाजमे के मसाइल है ना, वो तो माशाल्लाह बिल्कुल फ़िट हो जाएगा। तो आपने वीडियो को शेयर ज़रूर करना है दोस्तों के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी दोस्तों, कैसे हैं? ठीक हैं, खरीद से हैं। उम्मीद है कि सब दोस्त खैर वफीस होंगे। दोस्तों आज की मुख्तसर वीडियो में आपसे मुख्तसर इलाज शेयर करूंगा और कमाल का इलाज है, देसी इलाज है। और ये समझें कि इसके अंदर बहुत सारी बीमारियों का इलाज है, जिसके अंदर हाजमा, बुखार, दर्दें, अंदरूनी ज़ख़म, रेशा कहीं पर जिस्म के अंदर पड़ा हुआ है, आप ये इलाज अपने परिंदे को करें इंशाल्लाह। ज़्यादा लंबा चौड़ा इलाज नहीं है, 7 से 10 दिन, कम से कम 7 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन का इलाज है। अब करना क्या है, आपने दोस्तों 1 लीमू जितना गुड़ लेना, बस 1 लीमू जितना गुड़ होगा, उसके अंदर आपने 1 से 2 चुटकी हल्दी, इतनी ही आपने मिकदार में आपने अजवाइन डालनी है। ये 3 चीज़ों को अच्छी तरह गुड़ के अंदर मिक्स करेंगे ना आप, तो ये एक गोली नमा वो बन जाएगी। तो उसकी छोटी छोटी बेशक आप 2-3 गोलियां भी बना सकते हैं, लंबी से 1 गोली भी बना दें तो बड़े परिंदा आसानी से इसको खा जाता है। तो आपने अगर बेशक 2-3 बनानी हो, आपकी मर्ज़ी, 1 बनानी हो, जिस तरह आपको बेहतर लगे, आप ये नुस्खा अपने परिंदे को 10 दिन या 7 दिन रात के टाइम दाना पानी खिलाने के बाद दें। इंशाल्लाह आपका परिंदा बुखार में हो, अंदरूनी बुखार हो, उसको अंदरूनी कोई ज़ख़म हो, मैदे का मसला हो, हाजमे का मसला हो, दाना कम खाता हो, आपका परिंदा इंशाल्लाह इन तमाम बीमारियों से बाहर आ जाएगा। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। मुख्तसर वीडियो थी, दोस्तों से शेयर ज़रूर करनी है। अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। फिर मिलेगी एक अच्छी वीडियो के साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।